दिल में आपको दबाव महसूस हो रहा है, दिल पर बोझ महसूस हो रहा है, आपको दिल में थोड़ा-सा पेन महसूस हो रहा है, तो खाँसना शुरू कर दें। खाँसने से ज़बरदस्ती खाँसें, खाँसने से आपके फेफड़े हरकत करते हैं, ऑक्सीजन आपके जिस्म में वाफ़िर मिक़दार में जाती है, आपको रिलीफ़ मिलेगा। साथ ये है कि कुछ न कुछ कोई और आदमी आपकी हेल्प करने के लिए पहुँच जाएगा। आपकी खून की नालियाँ सर्कुलेशन, ब्लड की सर्कुलेशन दोबारा बहाल हो जाएगी।